अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ मलाइका। आज चलिए मेरे साथ ज़फरवाल के इस खूबसूरत सफ़र पर। मौसम देखिए, बादलों ने पूरे आसमां को अपनी चादर में समेट लिया है। ठंडी हवा और खुली रोड मिलकर ऐसा एहसास दिला रही हैं कि बस सफ़र ख़त्म ही ना हो। अगर आप भी कभी ज़फरवाल आएँ तो इस मौसम में ज़रूर एक ड्राइव का लुत्फ़ उठाइए। शायद ये सफ़र आपको भी उतना ही पसंद आए जितना मुझे आ रहा है। चलिए अब इस खूबसूरत ड्राइव को एंजॉय करते हैं और दुआ करते हैं कि ये बादल जल्द ही प्यारी सी बारिश लेकर आए।